आइए तोते के बारे में कुछ फैक्ट जानते हैं। तोते के बच्चे जब पैदा होते हैं तब अन्य पक्षियों की तरह इनकी आंखें तो खुली हुई होती हैं, लेकिन पंख नहीं होते। या 3 सप्ताह बाद इनके पंख आने प्रारंभ होते हैं। अगर आप भी तोता को अपने घर में रखते हैं तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें, तोते को कभी भी चॉकलेट नहीं खिलाना चाहिए। यह उनके लिए जहरीला होता है और इससे उनकी जान तक भी जा सकती है। तोते के बारे में एक दिलचस्प तथ्य यह भी है कि अन्य पक्षियों की तरह ये घोंसले का निर्माण नहीं करते। ये पेड़ की कोटर, चट्टान या दीमक के टीले के छेद आदि में अपने रहने का ठिकाना बनाते हैं। क्या आप भी अपने घर में तोते पालते हैं? अगर हाँ तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और कौन सा कलर का है?